मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सभी इंग्लिश में ए वॉवेल साउंड वर्ड्स पढ़ेंगे। इसका जॉइंट लेटर स्टार्ट करते हैं आज, है ना। जॉइंट द लेटर्स आप लोग तो पीपी वाले पढ़ चुके हैं ना। जोड़कर लिखो, जॉइंट द लेटर्स। स्टार्ट करें। CAT, देखिए C प्लस A प्लस T क्या बन गया ये? CAT कैट। कैट। MAT मैट, मैट। MAP मैप। CAP कैप। FAT फैट। RAT रैट। BAT बैट। TAP कैप। FAN फैन। VAN वैन। ये आप लोग का जॉइन द लेटर्स है। देखिए इसमें क्या करना है, केवल ये बीच में जो प्लस का जो बना हुआ है इसको हटा करके सबको जोड़ के लिखना है ना, जॉइन द लेटर्स। थैंक यू।